आप बनवा लीजिएगा। ठीक, जल्दी करना है। राधे राधे गुरुजी। हाँ जी। गुरुजी, जैसे कि हम गुरु मंत्र ले लिए हैं तो हमारे घर में ना मतलब सब कोई मांस मछली खाते हैं, तो हम तुलसी जी का माला पहन सकते हैं? आप पहन सकते हो, आप तो नहीं खाते मांस? नहीं गुरुजी, लेकिन माँ के पास सोते हैं। नहीं, सोते हैं माँ के पास वो अलग विषय है, माँ खाती हैं जी, माने करते तो नहीं तो मानती माँ के है। पेट से मुर्गी की आवाज आती होगी। क्या पता गुरुजी। आप सोती हो तो सुनती नहीं हो। नहीं गुरुजी। चलो माँ को समझाना आई है माँ आपकी। नहीं, माँ को समझाते हैं, घर में सबको समझाते हैं, लेकिन कोई नहीं सुनता है मेरा। तो माँ को समझाओ, जन नहीं समझते तो आप तो सुधरे हैं, आप अच्छे हैं। मेरे को तो विश्वास है कि आपके पुण्य से आपके परिवार की कल्याण होगा। आप तो सही राह पर चलते हैं। हमारे घर में जितने परिवार है ना, मतलब 20-22 गो है, सब खाते हैं। आप मत खाना बस। हम नहीं खाते गुरुजी। और गुरुजी एकादशी व्रत हम कर सकते हैं? करना ही चाहिए सबको। गुरुजी मतलब करते तो क्या केरा खा सकते हैं एकादशी व्रत में? केला? केरा मतलब बोलता है कि सबकी केरा नहीं खाना चाहिए। केरा कि केला? केला। हाँ केला, केला खा सकते हैं, फल है वो तो। सेब खाओ, केला खाओ, पपीता खाओ, अनार खाओ। आप पारण में चावल खा सकते हैं? हाँ, द्वादशी के दिन। जी गुरुजी। एकादशी के व्रत के बाद द्वादशी को चावल जरूर खाना चाहिए। गुरुजी, मैं आपके 7 दिन से इंतजार कर रही थी वृंदावन में आकर कि कब मेरे गुरुजी आएंगे। जिस मंदिर में जाती थी तो बोलती थी कि मेरे गुरुजी से जल्दी भेंट करा दीजिए, बिहारी जी से बोलती थी। इसलिए बिहारी जी ने करा दिया। जी, 7 दिन से बैठी थी यहीं पर। खुश रहिए। राधे राधे गुरुजी। राधे राधे।